इफ यू लव एस्थेटिक चाय मोमेंट्स तो ये Amazon Find क्यूटेस्ट है। प्रेजेंटिंग होम एसेंशियल्स ग्लास टी पॉट विद स्टेनलेस स्टील इन्फ्यूजर मेड विद ड्यूरेबल बोरोसिलिकेट ग्लास, मतलब हीट रेजिस्टेंट, क्रैक रेजिस्टेंट एंड टोटली स्ट्रॉन्ग। और सबसे बेस्ट पार्ट, इट्स स्टोव टॉप कंपैटिबल, लो फ्लेम सेफ, 800 ml कैपेसिटी, परफेक्ट फॉर फैमिली चाय मोमेंट हो या कोजी मी मोमेंट्स। ये ग्लास टी कैटल बिल्कुल परफेक्ट है, चाहे ग्रीन टी हो या कॉफी। तो अगर आपको भी ये प्रोडक्ट चाहिए तो कमेंट मी फॉर लिंक।